एक बच्चा कचरे के ट्रक के सामने आ जाता है। ट्रक ड्राइवर पूछता है कि अभी तुम मर जाता। बच्चा बोलता है कि मुझे पता है ऐसा नहीं होता, क्योंकि ये ट्रक आपकी बात सुनता है। लगता है काफी सालों का रिश्ता है। इस ट्रक से बच्चा बोलता है कि ये शानदार काम आपको कैसे मिला? सारा दिन सवारी करना, कचरा उतना, आप तो हीरो हो। ड्राइवर पूछता है कि मेरे को लगता है कि यहाँ नए आए हो, कहाँ के हो? तो बच्चा बोलता है कि हम इंडिया से आए हैं और मुझे आपके साथ ट्रक में बैठने हैं और सवारी करनी है। ड्राइवर बोलता है कि तुम जाओ, ये तुम्हारे काम का नहीं है, तुम्हें स्कूल भी जाना होगा। बच्चा बोलता है